أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وهو أرحم الراحمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين محمد المصطفى ثم الصلاة والسلام على خاتم الأولياء الكاملين سيد المهتدين محمد المهدي الموعود المجتبى ثم صلاة ورضوان على آلهم الطيبين الطاهرين وأصحابهم الراشدين الكاملين أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى صدق الله مولانا العظيم سورة الأعلى آیت نمبر 16 اور 17. محترم حاضرین اکرام، سب سے پہلے تلاوت کردہ ان آیات شریفہ کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان آیات میں ارشاد فرما رہا ہے، مگر تم لوگ تو دنیا کی زندگی کو اختیار کرتے ہو حالانکہ آخرت بہت بہتر اور پائیدار ہے، ہمیشہ رہنے والی جگہ ہے. محترم حاضرین کرام، انسان کی زندگی کے دو اہم پہلو ہیں، دو اہم حصے اور دو اہم پارٹس ہیں، ایک دنیاوی زندگی اور دوسرا اخروی آخرت کی زندگی. یقیناً ان دونوں زندگیوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے، مشرق و مغرب کا فرق ہے، جنوب و شمال کا فرق بہت زیادہ ہے، اس میں بہت ڈفرینس ہے ان دونوں زندگیوں میں. کیونکہ دنیا کی زندگی مختصر، ناپائیدار اور ختم ہونے والی زندگی ہے، آخرت کی زندگی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے، پائیدار زندگی ہے، ہمیشہ باقی اور برقرار رہنے والی زندگی ہے. یقیناً ان دونوں زندگیوں میں بہت زیادہ فرق ہے، لیکن جو آخرت کی زندگی ہے، آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ والی زندگی، پائیدار زندگی اور ہمیشہ باقی رہنے والی زندگی کا انحصار وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس میں انسان خوش رہے گا، وہ انعامات سے سرفراز کیا جائے گا، اسے ثواب ملے گا، وہ راحت میں رہے گا، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم یہ دنیا کی زندگی، یہ جو ناپائیدار مختصر زندگی ہے، اسے کیسے گزارتے ہیں. یعنی یقیناً بہت زیادہ فرق ہونے کے باوجود بھی یہ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، یہ دونوں زندگی سے دونوں زندگیاں انٹر کنیکٹڈ ہیں، ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. آخرت میں جو ثواب ملے گا یا عذاب ملے گا، آخرت میں جنت ملے گی یا دوزخ ملے گی، اس کا پورا انحصار وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم دنیا کی زندگی کیسے گزارتے ہیں. حاضرین محترم، ایک بات ذہن نشین رکھنی چاہیے، یقیناً دنیا کی زندگی ناپائیدار ہے، ختم ہونے والی ہے، کھوکھلی ہے، بہت مختصر ہے، لیکن آخرت میں جو ہمیں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے، اگر وہاں پر راحت اور سکون پانا ہے، اگر وہاں پر ثواب پانا ہے، اگر وہاں پر جنت پانا ہے، اللہ تعالیٰ کا قرب پانا ہے، اللہ تعالیٰ کا فضل پانا ہے، تو اس مختصر سی دنیا میں، اس مختصر سی زندگی میں ہمیں محنت اور مشقت کرنا پڑے گا، ہمیں آخرت کی تیاری اس دنیا میں کرنی پڑے گی.
हाज़रीन मोहतरम, इसीलिए अहादीस शरीफा में बयान किया गया है कि अद्दुनिया मज़रअतुल आखिरा, यानी दुनिया आखिरत की खेती है। यहाँ पर हम जैसा बोएंगे, यहाँ पर हम जैसा अमल करेंगे, आखिरत में वैसा हमें फल मिलेगा। कमा तदीनु तुदानु, जैसा बोएंगे, एज यू सो सो शल यू रीप, यानी जैसा आप यहाँ पर बीज बोएंगे वैसा फल आखिरत में काटेंगे। तो ये यकीनन नापायदार होने के बावजूद भी, मुख्तसर और ख़त्म होने वाली ज़िंदगी होने के बावजूद, ये बहुत अहमियत की ज़िंदगी है। ये दुनिया की ज़िंदगी बहुत अहमियत की है। आखिरत को हम यहीं पर सुधार सकते हैं, आखिरत को बिगाड़ भी हम यहीं पर कर सकते हैं। और ये वाज़े अंदाज़ में अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमा दिया है, और जो आयात शरीफा आपके सामने मैंने तिलावत किया, अल्लाह ताला इसमें यही बतला रहा है कि तुम तो दुनिया की ज़िंदगी को ही तरजीह दिए हो, इख्तियार किए हो, बल्कि आखिरत की ज़िंदगी तो बेहतर भी है और हमेशा अबका, यानि हमेशा बाकी रहने वाली ज़िंदगी है। यानि इस दुनिया की ज़िंदगी को हम मुख्तसर जानकर, यहाँ की नापायदारी को हम समझकर आखिरत की तैयारी करना चाहिए। हाज़रीन मोहतरम, इंसान का क्या है, इंसान की ये ज़िंदगी कैसी है कि जब इंसान इस दुनिया में पैदा होता है तो अपना पहला गुसल भी नहीं ले सकता, कोई और उसे गुसल देता है, और जब इस ज़िंदगी से जाता है, इस दुनिया से जाता है, तो आखिरी गुसल भी कोई और उसे देता है। बस इतनी ही औकात है इंसान की, इस ज़िंदगी की औकात बस इतनी ही है कि जब इस दुनिया में आता है तो गुसल भी कोई देता है, दुनिया से जाता है तो गुसल भी कोई और दूसरे देते हैं। तो ये नापायदारी को समझकर हम अल्लाह ताला की इबादत और बंदगी करें। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमा दिया और अहादीस शरीफा में इस बात को जाहिर कर दिया कि यकीनन ये दुनिया की ज़िंदगी नापायदार है, मुख्तसर है, लेकिन यहाँ पर जो नेक आमाल करेंगे, यहाँ पर जो सवाब के काम करेंगे, यहाँ पर अल्लाह ताला के इताअत और बंदगी में गुजारेंगे, यहाँ पर अल्लाह के ज़िक्र के साथ गुजारेंगे, ज़िंदगी को बंदगी के साथ गुजारेंगे, तो आखिरत जो हमेशा वाली है, कभी ख़त्म ना होने वाली है, वहाँ पर राहत ही राहत है, वहाँ पर सवाब ही सवाब है, वहाँ पर अल्लाह ताला का फ़जल ही फ़जल है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, आखिरत की ज़िंदगी की राहत को पाने के लिए, आखिरत की ज़िंदगी में सुकून पाने के लिए, वहाँ पर कम्फर्टेबल लाइफ जीने के लिए यहाँ पर हमें मेहनत करना पड़ेगा, यहाँ पर मुश्किलात को उठाना पड़ेगा, यहाँ मसाइब्स को झेलना पड़ेगा, यहाँ पर तकलीफ़ों को बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्योंकि ये दुनिया की ज़िंदगी मोमिन के लिए क़ैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। और ये बात हम अच्छी तरह से जानते हैं कि क़ैद खाने में कोई आराम से कम्फर्टेबल लाइफ, अपनी मनपसंद ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, अपनी प्लीजेंट लाइफ, खुशगवार ज़िंदगी जेल में नहीं गुजार सकता, प्रिजन में नहीं गुजार सकता, ये हर कोई जानता है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने अहकामात हम पर लागू किए हैं, इबादत के लिए यहाँ पर अल्लाह ताला ने हमें भेजा है, तो अल्लाह ताला की इबादत और बंदगी करना चाहिए। यहाँ पर यकीनन मेहनत करना है, मशक्क़त करना है, मुश्किलात को झेलना है, लेकिन ये बहुत मुख्तसर पीरियड के लिए है, बहुत कम वक्फे के लिए है, और उसका रिजल्ट, उसका सवाब, उसकी जजा आखिरत में हमेशा हमेशा मिलने वाली है। सवाब की सूरत में, अल्लाह के फजल की सूरत में, अल्लाह के कुर्ब की सूरत में हमें मिलने वाली है। तो अकलमंदी इसी में है कि हम मुख्तसर सी जिंदगी में मेहनत और मशक्क़त कर लें, तो आखिरत की हमेशा हमेशा वाली जिंदगी में सुकून व राहत में रहेंगे। एक बात जहन नशीन रखनी चाहिए कि यकीनन इंसान को मेहनत और मशक्क़त ज़रूर करना है, तकलीफ़ात को ज़रूर उठाना है, दो जगह में से किसी एक जगह ज़रूर उसे मेहनत और मशक्क़त करना है। अगर वो ज़मीन के ऊपर मेहनत और मशक्क़त कर ले तो ज़मीन के नीचे राहत और सुकून में रहेगा, अगर ज़मीन के ऊपर राहत और सुकून में रहने की कोशिश करेगा, गुनाहों में मुब्तला हो जाएगा, खुराफात में मुब्तला हो जाएगा, यहाँ की राहत को राहत समझकर दुनिया की ज़िंदगी में, दुनिया की माल और मता की मोहब्बत में मर मिट जाएगा, तो यकीनन ज़मीन के नीचे उसे मुश्किलात को झेलना पड़ेगा, तकालीफ को झेलना पड़ेगा। हाज़रीन मोहतरम, सैयदुना
इमाम हसन रिज़वानुल्लाहि अलैहि वसलामहु इरशाद फरमाते हैं, बहुत बेहतरीन फरमान है आपका। आप इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स दुनिया को महबूब रखता है उसके दिल से आखिरत का खौफ चला जाता है। कितनी पते की बात, मौला सैयदुना इमाम हसन हसन मुजतबा रिज़वानुल्लाहि अलैहि व रिज़वानहु इरशाद फरमा रहे हैं कि जिसके दिल में दुनिया की मोहब्बत आ जाती है, दुनिया के माल व मता की मोहब्बत आ जाती है, वो आखिरत से बेखौफ हो जाता है। अल्लाह की पेशी में उसे पेश होना है उससे बेखौफ हो जाता है, हिसाब व किताब से बेखौफ हो जाता है। तो हमें चाहिए कि हम हमेशा इस मुख्तसर सी ज़िंदगी को समझकर, इसकी नापायदारी को समझकर आखिरत की तैयारी करना चाहिए, आखिरत से बेखौफ नहीं होना चाहिए। हाज़रीन मोहतरम, मुखबिर सादिक, मुअल्लिम इंसानियत हुज़ूर अकरम नबी मुकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इल्म का क्या कहना। अल्लाह तबारक व ताला खुद अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाता है कि वअल्लमका मा लम तकुन तअलम वकान फ़ज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। ऐ हबीब, हमने आपको उन तमाम चीज़ों का इल्म अता फरमा दिया है जिसको आप नहीं जानते थे, ये आप पर अल्लाह तबारक व ताला का अल्लाह का बहुत बड़ा फ़ज़ल है। हर चीज़ का इल्म अल्लाह के रसूल को अल्लाह तबारक व ताला ने अता फरमा दिया था, हर चीज़ का, ज़ाहिर का, बातिन का, आगे का, पीछे का, दुनिया का, आखिरत का, हर चीज़ का इल्म अल्लाह ताला ने अता फरमा दिया था। और फरमा दिया कि आप जो चीज़ को नहीं जानते हमने उसका इल्म आपको अता फरमा दिया है। हुजूर अकरम नबी मुकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हदीस शरीफ में इरशाद फरमाते हैं, कसम है उस जात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मैं मुहम्मद की जान है, यकीनन ऐ मेरे सहाबा अगर तुम जान जाओ जो मैं जानता हूँ, जो मुझे इल्म दिया गया है, अगर तुम्हें भी वो इल्म हो जाए कि आखिरत में क्या अहवाल पेश आने वाले हैं, आखिरत का सिचुएशन कैसा होगा, अगर तुम जान जाओ तो हुजूर अकरम नबी मुकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम अगर जब जान जाएंगे तो तुम हंसना छोड़ देंगे, बहुत कम हंसेंगे और बहुत ज़्यादा रोएंगे। तो अजीज़ान मोहतरम, आखिरत के अहवाल, आखिरत का जो अल्लाह ताला का खहर और जलाल होगा वह बहुत ज़्यादा होगा। वहाँ पर अगर एक इंसान वो जान गया तो वो रोना छोड़, वो हंसना छोड़ देगा, हंसना कम कर देगा, वो हंसना भूल जाएगा और हमेशा रोने लगेगा। तो अज़ीज़ान मोहतरम, आखिरत को संवारने के लिए, आखिरत को सही करने के लिए, आखिरत में राहत और कंफर्टेबल लाइफ जीने के लिए यहाँ पर मेहनत और मशक्क़त करना है। ये अल्लाह ताला ने जो ज़िंदगी दी है, ज़िंदगी में जो हमें यह मौका दिया है, ये बहुत बड़ा, बहुत गनीमत है, बहुत गनीमत है हमारे लिए। हम इसको समझ कर, इसको पूरे तौर पर यूटिलाइज़ करते हुए अल्लाह ताला की इबादत और बंदगी करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये जो ज़िंदगी दी है, ज़िंदगी आमद बराए बंदगी, ज़िंदगी बा बंदगी कामयाबी व कामरानी, ज़िंदगी बे बंदगी शर्मिंदगी। हमें ज़िंदगी मिली ही है अल्लाह ताला की इबादत और बंदगी के लिए, हमें ज़िंदगी मिली ही है, ये जो दुनिया की ज़िंदगी है ये आखिरत को संवारने के लिए है, आखिरत की खेती के लिए है। यहाँ पर हम जब अच्छा बीज बोएंगे तो यकीनन वहाँ पर अच्छा फल पाएंगे, यहाँ पर अगर बुरा बीज बोएंगे तो हम आखिरत में बुरा फल पाएंगे। तो अज़ीज़ान मोहतरम, हमें हमेशा अल्लाह ताला से राबता अपना मजबूत रखना चाहिए, अपना जो कनेक्शन है, कांटेक्ट है अल्लाह ताला से स्ट्रॉन्ग रखना चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला से राबता मजबूत करने का, उससे कांटेक्ट और कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करने के दो बड़े ज़राए हैं, दो बड़े सोर्सेस हैं, एक है नमाज और दूसरा है कुरान। नमाज का कमाल ये है कि जब एक मोमिन बंदा नमाज पढ़ता है तो वो अल्लाह से बात करता है, और कुरान का जमाल ये है कि कुरान में अल्लाह ताला मोमिन बंदे से बात करता है। ये इन दोनों को जब एक मोमिन बंदा पूरी मजबूती के साथ थाम लेता है, हमेशा उससे कनेक्टेड रहता है, कवरेज एरिया में रहता है, तो वो अल्लाह ताला से राबते में रहता है, अल्लाह ताला से कनेक्टेड रहता है। तो हमें हमेशा अल्लाह ताला से राबते में रहने के लिए जो दो बड़े सोर्सेस हैं, नमाज, अल्लाह ताला ने मोमिनों पर पाँच वक्त मुकर्रर वक्त पर फ़र्ज़ फरमा दी है, उसे पूरे खुशू व खुजू के साथ, पूरी मोहब्बत और अल्लाह ताला के शौक़ और दीदार की तलब के साथ इख्तियार करना चाहिए। नमाज को बाजमात
अदा करना चाहिए। और अल्लाह ताला ने जो कुरान मजीद जो इमाम हमारा है, कुरान जो हमारा इमाम है, हम हमेशा उसको इमाम समझकर, इमाम मानकर उसकी इताअत और इत्तेबा करें, उसकी इताअत और उसकी अल्लाह ताला ने जो अहकामात उसमें नाजिल किए हैं उसको समझकर, उस पर ईमान लाकर, उसको खुबू से उसके अहकामात को कबूल कर कर उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की कोशिश करें। हाज़रीन मोहतरम, हमें ये जो ज़िंदगी मिली है बहुत अहमियत वाली ज़िंदगी है, इसको यूं ही लगवियात में नहीं गुजारना चाहिए, इसको यूं ही बर्बाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि आखिरत जो हमेशा हमेशा वाली ज़िंदगी है वहाँ पर नुकसान उठाना पड़ेगा। हाज़रीन मोहतरम, आखिर में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला अपने फ़ज़ल से, अपने करम से हम सबको इस दुनिया की नापायदारी को और ख़त्म होने वाली इस दुनिया की खोखलेपन को समझकर और आखिरत की हमेशा हमेशा वाली ज़िंदगी की तैयारी के लिए इस दुनिया में हम ज़्यादा से ज़्यादा हर वक्त अल्लाह ताला की इताअत और फरमाबरदारी करते हुए गुजार दें, इबादत और बंदगी के साथ इस हम ज़िंदगी को गुजार दें और उन तमाम चीज़ों से अपने आप को बचाए रखें जो हमेशा वाली ज़िंदगी यानी आखिरत व आखिरत की ज़िंदगी को बर्बाद करने वाली है उसे हम पूरे तौर पर बचते हुए अल्लाह ताला के फ़ज़ल और उसके करम के हकदार बन जाए। आमीन या रब्बल आलमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।